Good morning, students. So today we'll again continue with the same topic that we were doing, molecular basis of inheritance. And today what we'll have to start is the formation of protein from the mRNA. So we have already made mRNA from the DNA in our last class, that was transcription, and we learned all the different types of RNAs that are involved in the process of that process. Like, for example, we studied about tRNA, transfer RNA, how it is working in the process of transcription. We studied about messenger RNA and ribosomal RNA. We studied what are the amount of these different RNAs that are present in our nucleus. So, and how these are helping in the various processes of the conversion of this DNA or genetic machinery. So now we'll be talking about the protein synthesis or the translation. So now, what is translation? It is a decoding the coded information. So mRNA gives us information which is in the coded form. It is not very much easy to decipher that, and for decoding that information, the process of translation is used, and it is done or carried out by the messenger RNA, and messenger RNA is converted into a protein, which is the process called as translation. It is also called as a synthesis of a polypeptide chain. So proteins are formed when many different peptide bonds are linking different amino acids. So that's why protein can also be called as a polypeptide chain. Poly means many. So that's why translation, the definition of translation can also be the synthesis, the manufacturing of different polypeptide chains on the mRNA strand with the help of the transfer RNA. As I told you, transfer RNA is very essential in the process of translation, and ribosomes, it is called as translation. Now the place where this process occurs, because transcription occurs in the nucleus itself in the case of eukaryotes, but in the case of eukaryotes, the process of translation is occurring in the cytoplasm. But when we talk about prokaryotes, both the things are occurring inside the cytoplasm only. So now we are talking about eukaryotes, that's why translation occurs in the cytoplasm and transcription occurs in the nucleus. So what are the required components for the process of translation? So first thing is messenger RNA. It is very much essential. If there is no messenger RNA strand, mRNA strand, then there will be no process of formation of a polypeptide chain or a protein. Then the second thing is transfer RNA. Transfer RNA is helping in the synthesis of polypeptide chain on the mRNA strand, and ribosomes are also doing the same thing. Then comes amino acids, because without amino acids, the protein cannot be formed, as amino acids are the building blocks of protein. The enzyme amino acyl synthase, it is used for activation of the amino acids so that they can take part in the process of translation, because if the amino acids are not activated by the enzyme amino acyl synthase, they will not be participating in the translation process. Then another enzyme, peptidyl synthase. Then comes ATP. ATP is required for combination of the different amino acids together, and GTP also is a kind of energy carrier. And one ion that is used in the complete process is magnesium ion. Now the process, how does this process, in how many steps does this process occurs? It is mainly occurring in five main steps, and for first and foremost step is the activation of amino acids. Activation is, I told you, it is carried on by the amino acyl synthetase enzyme. Then second thing is attachment of activated amino acids to the tRNA. Now transfer RNA pe ye jo activated amino acids hain, jo first step mein hum log ne activate kiya amino acids ko, wo ab attach honge. Kahan pe attach honge? To the transfer RNA. Then after this has happened, now यहाँ से start होगा the initiation of polypeptide chain. Initiation हो गया, अब इनका elongation करना है so that a complete protein can be formed, and that process is known as elongation or extending a complete polypeptide chain to form a useful protein. Then comes termination. Now whatever the protein we are needing or we are required, that will be formed. Now the termination will occur, and termination now will stop the translation process completely. Now moving on further with the activation of amino acids. So what is the activation of amino acid and how it is occurring? The specific amino acid which is present in cytoplasm
it gets activated by a specific amino acyl synthetase enzyme. So amino acyl synthetase enzyme is activating with amino acid, the amino acid which is present in the cytoplasm. It is specific, it is not any amino acid, because we have to use a specific amino acid for the process of translation or the formation of a polypeptide chain, and it is being activated by the enzyme amino acyl synthetase, and ATP is also required in this process. This complex is called, after amino acid is being activated by amino acyl synthetase and ATP, with the help of ATP, the complete complex which is formed, it is called as amino acyl adenylate complex. This combination of these three things is done by an ion. So I told you magnesium ion is required in the process of translation. This is the place where magnesium ion is used in the combining of all these three things and forming a complex which is amino acyl adenylate enzyme complex. This is the extra inorganic phosphate that is being removed once the ATP is utilized. So ATP is breakdown and inorganic phosphate is being removed. Now the second thing, that is the attachment of the activated amino acid. Now once we have activated the amino acids, now what we have to do is their attachment on the transfer RNA. So I told you the structure of transfer RNA. This is the complete structure of transfer RNA. It is having a clover leaf structure. So these are the different arms which are present. So the DHE loop, in I told you in the previous class which are the different loops. So the DHE loops are of the specific tRNA recognizes the activated amino acids according to its anticodon. So anticodon are very essential for recognizing the particular amino acids, and so that they can be attached on the tRNA or the transfer RNA. So DHE loop is performing that process of recognition of an activated amino acid. Now the second thing is the activated amino acid, it binds to the third end of the tRNA. So the third end of the tRNA, like this is the third end of tRNA. So yahan pe jo activated amino acid hai wo bind hoga tRNA pe, aur now what will it result? It results in the formation of amino acyl tRNA. Ab tRNA pe ek bar jab amino acid, jo activated amino acid hota hai wo bind kar deta hai, to jo complex form hota hai, that is amino acyl transfer RNA. Ab jo transfer RNA, it is no more called a simple transfer RNA, it is called amino acyl transfer RNA, because yahan pe ek activated amino acid already attached ho gaya hai. Now what happens, this is a complete process which is being shown, how the amino acids, these are the different sites which are present, and these sites are specific, like this is the active site. Now here the amino acid is coming and tRNA synthesis is being given out by the tRNA. Here the complete process occurs and ATP is utilized in the process. Now ATP, the inorganic phosphate is being used, and AMP, adenosine monophosphate, is removed, and this is a high energy bond that is formed once the anticodons are recognizing the activated amino acid and they are attaching it on the transfer RNA. So this is the process that is done. Now how the initiation of the polypeptide chain occurs. So this is the central dogma, how the DNA is converted to mRNA by the process of transcription, and now this is the thing which we are studying, the translation, the mRNA converting to a decoded form of information, that is protein. So this is the ribosomal unit. There are two ribosomal units, one is the larger one and one is the smaller one. So this is the initiation codon. I told you it in the previous class also, the different types of codons and which one is the initiation codon and which are the termination codon. So there are three termination codon and only one initiation codon. So transcription bhi initiation codon se start hota tha aur translation bhi initiation codon se hi start hota hai. So now this is the initiation codon. Yahan pe ribosome ki dono sub units bind karengi, a complete ribosome will bind, aur ye jo tRNA hai yahan pe jo specific एंटीकोडॉन्स हैं वो रिकग्नाइज करेंगे, और जो फर्स्ट अमीनो एसिड है वो जो बाइंड करेगा, द एक्टिवेटेड अमीनो से जो फर्स्ट अमीनो एसिड है वो बाइंड जो करेगा, दैट इज मिथियोनिन. सो नाउ दिस इज बीइंग अटैच्ड हियर, और यहाँ से पूरा प्रोसेस हमारा ट्रांसलेशन का स्टार्ट हो जाएगा. सो द राइबोसोम बाइंड्स टू द एमआरएनए एट 5' एंड. ठीक है, अब 5' एंड पे राइबोसोम बाइंड कर गया एमआरएनए
to the ribosome. Now the ribosome that is recognizing the initiation codon which is AUG और mRNA पे वो present है, तो अब ribosome ने उसको recognize कर लिया और वो वहाँ जाके bind कर लेगा. So the tRNA having anticodon UAC, this is the diagram, you can see the UAC एंटीकोडॉन यहाँ पे ये रिकॉग्नाइज कर लिया. नाउ इट कैरीज ऑन द फॉर्माइल मिथियोनिन एसिड टू द साइट ऑफ इनिशिएटर कोडॉन. सो दिस इज द मिथियोनिन एंड वाई इट इज कॉल्ड फॉर्माइल बिकॉज इट इज एक्टिवेटेड एंड दैट्स वाई इट इज कॉल्ड एज फॉर्माइलेटेड मिथियोनिन. नाउ इट इनिशिएट्स दिस प्रोसेस, कंप्लीट प्रोसेस, दिस इज शोन इन द पिक्चर. इट विल इनिशिएट द प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन. सो दिस इज द इनिशिएशन ऑफ द पॉलीपेप्टाइड चेन फॉर्मेशन. नाउ हाउ डज द एलोंगेशन अकर्स? So elongation occurs, it is a linear growth of polypeptide chain on mRNA. So ab mRNA pe ye jo mRNA strand hai hamara, is pe we can see there is there will be occurring a linear growth. Matlab yahan koi koi motion different nahi hai, koi alignment change nahi ho raha hai. Jo bhi linear growth hai that is only can be seen. Aur जो पहला है यहाँ से तो इनिशिएशन विल स्टार्ट, दिस इज़ द स्टार्ट कोडोन. अब यहाँ सेकंड कोडोन विल बी रिकॉग्नाइज और जो सेकंड हमारा एक्टिवेटेड अमीनो एसिड है दैट इज़ ल्यूसीन. तो अब मिथियोनिन इज कंप्लीटेड. नाउ सेकंड अमीनो एसिड दैट विल बी अटैच्ड टू द mRNA स्ट्रैंड ऑन द सेकंड कोडोन विल बी द ल्यूसीन एंड दिस कंप्लीट प्रोसेस कंटिन्यूज. सो द चार्ज tRNA दैट कैरीज स्पेसिफिक अमीनो एसिड इट एंटर्स द राइबोसोम. तो अब जो चार्ज tRNA है जो एक स्पेसिफिक अमीनो एसिड कैरी कर रहा है दैट विल एंटर द राइबोसोम एंड इट अटैचेस टू द mRNA विच इज नेक्स्ट टू द इनिशिएटर कोडॉन. सो ये इनिशिएटर कोडॉन था, अब यहाँ नेक्स्ट. तो एज इट आई टोल्ड यू इट इज़ अ लीनियर ग्रोथ, एक के बाद एक होती है. सो दैट्स वाई अब जो इनिशिएशन कोडॉन के फॉर्मेशन ऑलरेडी हो चुका है, एक बाइंडिंग ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है, तो इसके बाद दूसरा ही तभी दूसरा बाइंड हो सकता है जब एक इनिशिएशन ऑलरेडी हो चुका है. नाउ द पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्म्स बिटवीन दीज टू अमीनो एसाइड्स बाय पेप्टाइडल सिंथेसिस. तो दिस इज द फंक्शन ऑफ पेप्टाइडल सिंथेटेस दैट द पेप्टाइड बॉन्ड इज फॉर्म नाउ बिटवीन दीज टू. अब इन दोनों के बीच में एक पेप्टाइड बॉन्ड बन गया है एंड फॉर अटैचिंग दीज टू डिफरेंट अमीनो एसिड्स. सो दिस इज द फंक्शन ऑफ पेप्टाइडल सिंथेटेस. जब एज द पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्म्स द tRNA बिकम्स अनचार्ज. तो अब tRNA अनचार्ज हो जाएगा वंस द पेप्टाइड बॉन्ड इट इज़ फॉर्म्ड एंड नाउ इट विल लीव द राइबोसोम. सो नाउ राइबोसोम इज वेकेंट एंड द tRNA हैज़ बीन रिमूव बाय द फॉर्मेशन ऑफ अ पेप्टाइड बॉन्ड. सो द राइबोसोम नाउ मूव्स कोडॉन बाय कोडॉन इन द डायरेक्शन ऑफ 3' to 5'. सो नाउ वॉट यू कैन सी विद दिस के जो tRNA है वो उसकी चार्ज, उसका चार्ज सिर्फ तब तक रिक्वायर्ड होता है जब तक हम लोग को इनिशिएशन करना है. वंस द इनिशिएशन एट अकर्ड और जो सेकंड हमारा अमीनो एसिड है वो अटैच हो चुका है. सो नाउ वी आर मूविंग ऑन टू द एलोंगेशन प्रोसेस. सो दैट्स व्हाई वी डू नॉट एनी मोर रिक्वायर द चार्ज tRNA एंड देयरफॉर इट इज़ आफ्टर द पेप्टाइड बॉन्ड सिंथेसिस इट इज़ बीइंग रिमूव्ड और जो राइबोसोम है इट स्टार्ट्स टू मूव अगेन इन द 5' to 3' डायरेक्शन. वन कोडॉन देन अनदर कोडॉन. सो दिस इज कोडॉन बाय कोडॉन enhancement. Now as the ribosome moves over the mRNA, the coded information decodes into polypeptide chain. So जैसे कि ये ribosome है ये आगे move करता जाएगा on an mRNA strand, जो ये coded information present होती है इसमें वो decode धीरे धीरे होती जाएगी and we will be able to decipher the code of the mRNA and it will be converted to a polypeptide chain or a protein. Now again this is the picture. There are two different sites present, that is the P site and A site. P site is the peptidyl site and A site is the aminoacyl site. So what is the, so the place on the ribosome where the first tRNA binds is called P site. So P site wo site hoti hai, the peptidyl site jahan pe jo first tRNA hota hai that is sitting. Aur jo next site hoti hai in the A site which is next to the P site, the second codon of the mRNA pairs. So jahan par pehli baar जो tRNA होता है वो बाइंड करता है दैट इज़ द P साइड और उसके बाद P साइड के बाद जो भी साइड प्रेजेंट होती है दैट विल बी कॉल्ड एज द A साइड और जो सेकेंड कोडॉन होता है mRNA का विच इज़ पेयरिंग विद द tRNA एंड कैरिंग द सेकेंड अमीनो एसिड दैट इज़ द A साइड. सो पेप्टाइडल साइड एंड द अमीनो एसाइल साइड. नाउ द फर्स्ट अमीनो एसिड जॉइंस टू द सेकेंड बाय अ पेप्टाइड बॉन्ड एंड एज जैसे ही पेप्टाइड बॉन्ड बनता है जो हमारा tRNA चार्ज था वो रिलीज हो जाता है एंड दिस इज़ द डायग्राम विच इज़ शोइंग द रिलीजिंग ऑफ द tRNA. और ये जो कम्प्लीट AUG है ये बन चुका है एंड इट इज़ कोडिंग फॉर अ अमीनो एसिड दैट इज़ मिथियोनिन. सो पहला मिथियोनिन होगा.
नाउ ये दोनों आपस में अटैच हो गए मिथियोनिन और ल्यूसिन, और ऐसे ही ये चेन बढ़ती जाएगी और टीआरएनए विल स्टार्ट टू रिमूव वन बाय वन एज द पेप्टाइड बोन फॉर्मेशन विल गो फर्दर एंड फर्दर ऑन. सो अगेन इन द पिक्चर यू कैन सी अब यहाँ पे मिथियोनिन और ल्यूसिन मिल गए, तो जो दूसरा अमीनो एसिड हमारा बनेगा दैट विल बी ग्लाइसिन, और अगेन दिस टीआरएनए विल बी रिमूव और ग्लाइसिन अब यहाँ पे अटैच हो जाएगा. सो दिस इज हाउ द प्रोसेस कीप्स ऑन कंटिन्यूइंग. सो द राइबोसोम मूव्स अलोंग द एमआरएनए, ये एमआरएनए पे मूव करते रहते हैं एंड अंटिल द सेकेंड आरएनए इज इन द पी साइड एंड द प्रोसेस कंटिन्यूज. दिस इज़ द कम्प्लीट ग्रोथ हाउ द यहाँ से मूव करना स्टार्ट किया है राइबोसोम ने, इट इज ऑन द एम आर एन ए स्ट्रैंड और ये मूव करता करता यहाँ पर पहुँच गया है एंड डिफरेंट अमीनो एसिड्स हैव बीन ऑलरेडी फॉर्म, पॉलीपेप्टाइड चेंज बनती जा रही है और टी आर एन ए रिमूव होता जा रहा है. दिस इज़ यू कैन सी हाउ द डिफरेंट अमीनो एसिड्स आर बींग फॉर्म और ये जो पेप्टाइड बॉन्ड है पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड ये इनके बीच में बन रहा है और टी आर एन ए को रिलीज कर रहा है. सो दिस इज़ द कम्प्लीट चेन ऑफ डिफरेंट अमीनो एसिड और ये जब कम्प्लीट हो जाएगी तो वी विल सी दैट अ कम्प्लीट प्रोटीन इज फॉर्म, और जब ये कम्प्लीट प्रोटीन हमें मिल जाएगा तो टर्मिनेशन विल बी देयर. नाउ द टर्मिनेशन ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन, द टर्मिनेशन ऑफ अ पॉलीपेप्टाइड चेन टेक्स प्लेस ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ अ टर्मिनेटर कोडॉन. अगेन ट्रांसक्रिप्शन में भी यही हो रहा था, टर्मिनेटर कोडॉन मिल रहे थे वैसे ही ट्रांसक्रिप्शन वॉज स्टॉप्ड. इन द सेम थिंग इज़ देयर इन द ट्रांसलेशन ऑल्सो, यू ए ए, यू जी ए और यू ए जी, ये तीन जो हैं ये ऑल दीज थ्री आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द टर्मिनेशन ऑफ द ट्रांसलेशन. और वेन द टर्मिनेटर कोडॉन इट कम्स, वो किसी के लिए भी कोड नहीं करता है किसी भी अमीनो एसिड के लिए. सो दैट्स वाई वहाँ पर जो पॉलीपेप्टाइड चेन हमारी बनती जा रही है वो टर्मिनेट हो जाएगी बिकॉज अब कोई भी अमीनो एसिड वहाँ कोड नहीं होगा. नाउ द पॉलीपेप्टाइड चेन सिंथेसाइज विल रिलीज आउट फ्रॉम द राइबोसोम. अब ये कंप्लीट पॉलीपेप्टाइड चेन बन चुकी है, नाउ वी कैन कॉल एज अ इट एज अ प्रोटीन और ये इट विल बी रिलीज आउट, प्रोटीन से ये रिलीज हो जाएगी एंड इट अंडरगोज फोल्डिंग टू फॉर्म स्पेसिफिक प्रोटीन. अब ये जो पॉलीपेप्टाइड चेन बनी है ये कुछ फोल्डिंग्स होती हैं इसमें दैट विल लीड टू अ फॉर्मेशन ऑफ अ वन स्पेसिफिक प्रोटीन विच वी आर रिक्वायर. नाउ द राइबोसोम विल ऑल्सो लीव द मैसेंजर आर एन ए. अब स्ट्रैंड जो है वो इट इज़ वेकेंट फॉर सम टाइम और अगेन वहाँ पे अनदर प्रोटीन का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है. सो नाउ दिस इज़ द डायग्रामेटिक विजुलाइजेशन हाउ अ कम्प्लीट पॉलीपेप्टाइड चेन यहाँ से रिमूव हो रही है फ्रॉम द राइबोसोम एंड वंस द टर्मिनेशन कोडॉन यहाँ पे मिल गया तो यहाँ पे कोई भी नया अमीनो एसिड कोड नहीं होगा तो ये यहाँ से रिलीज हो जाएगी. यहाँ पे कुछ फोल्डिंग होगी एंड दिस फोल्डिंग विल लीड टू अ फॉर्मेशन ऑफ अ स्पेसिफिक प्रोटीन. तो ये फोल्डिंग हुई एंड दिस इज़ अ न्यू प्रोटीन दैट इज़ यू कैन सी इट इज़ बींग फॉर्म्ड. इट इज़ कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट अमीनो एसिड विच आर अटैच टूगेदर बाय अ पॉलीपेप्टाइड चेन. नाउ टॉकिंग अबाउट द लैक ऑपेरॉन कॉन्सेप्ट, it is also called as gene expression in prokaryotes or inducible operon concept. The spelling of inducible is wrong in this. Now lac operon concept was first proposed by a French biologist Jacob and Monod. So these were the two scientists who were responsible for the for proposing the lac operon concept for the first time, and experimentally they demonstrated the regulation of gene in E. coli. So E. coli, because E. coli is the most easily available और ये बहुत ही इसकी लाइफ स्पेन इज वेरी लेस और ये रिप्रोड्यूस बहुत जल्दी जल्दी करता है, दैट्स व्हाई जितने भी एक्सपेरिमेंट्स होते हैं बायोलॉजी में दे आर मोस्टली अकरिंग इन द एस्टेरिचिया कोलाई ओनली. और जो लैक ऑपेरॉन कॉन्सेप्ट था दैट वॉज ऑल अबाउट द रेगुलेशन ऑफ जीन, कैसे जीन अपने आप को रेगुलेट करती है एंड डिफरेंट इन्वायरमेंट्स. इन्होंने डिफरेंट इंड्यूसेबल सिस्टम्स यूज़ किए दैट इज़ दे यूज द लैक्टोज और कैसे हाउ लैक्टोज प्रेजेंस एंड एब्सेंस वॉज रेगुलेटिंग द जीन इन E. coli, इट वॉज बींग शोन बाई देम. नाउ वॉट इज ऑपेरॉन, ऑपेरॉन is a group of genes that are transcribed at the same time. So बहुत सारे group of genes जब एक साथ transcribed होते हैं so वो उन group of genes को we will be calling as a operon. So the sequential arrangement of the regulatory gene, promoter gene, operator gene and the structural genes in prokaryotes is called as the operon concept. तो जो भी gene one after another present होते हैं, I told you in the mRNA there are many different genes present. Regulatory gene which are responsible for regulation, promoter gene जहाँ से transcription start होता है, operator gene जो पूरा transcription का process regulate करते हैं. So that's why all these different genes are there and their sequential arrangement one after another arrangement, और क्योंकि one after another present होते हैं that's why इनका जो
ट्रांसक्रिप्शन होता है वो भी साथ में होता है. दैट्स वाई दे आर कम्प्लीटली देयर सेट इज कॉल्ड एज अ ओपेरॉन कॉन्सेप्ट. नाउ द लैक ओपेरॉन कंसिस्ट ऑफ थ्री स्ट्रक्चरल जीन्स ईच इन्वॉल्व इन प्रोसेसिंग द शुगर लैक्टोज. सो लैक ओपेरॉन जो होता है इन द केस ऑफ प्रोकैरियोट्स वी आर टॉकिंग वो तीन डिफरेंट स्ट्रक्चरल जीन्स का बना होता है. और जो तीनों डिफरेंट जीन्स जो होते हैं दे आर मैनी लाइक बीटा गैलेक्टोसाइड्स एंड सम अदर ऑल्सो देयर लाइक लैक जेड लैक वाई एंड ऑल दीज जीन्स दे आर लैक्टेज परमीज एंड थायोग्लैक्टेज ट्रांसएसिटाइलेज. ऑल दीज जीन्स आर रिक्वायर्ड एंड दे आर इन्वॉल्व इन प्रोसेसिंग द शुगर लैक्टोज. सो नाउ वन ऑफ देम इज द जीन ऑफ एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज और दिस एंजाइम हाइड्रोलाइजेस लैक्टोज इनटू ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज. तो इनमें से जो इन तीन स्ट्रक्चर जीन की हम बात कर रहे हैं इनमें से एक जीन ऐसा होता है जो रिस्पॉन्सिबल होता है फॉर द एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज. और ये इस एंजाइम का क्या काम होता है, इट ब्रेक्स डाउन और हाइड्रोलाइसिस लैक्टोज. सो जो लैक्टोज प्रेजेंट होता है एसिटिलीन कोलाई में उसको ब्रेक डाउन करता है ग्लूकोज और गैलेक्टोज में सो दैट इट कैन बी यूज्ड अप बाय द बैक्टीरिया फॉर इट्स ग्रोथ. सो द वर्क ऑफ बीटा गैलेक्टोसाइड मेनली इन ब्रेकिंग डाउन द lactose into simple sugars. In the diagram you can see these are the different genes, structural genes which are responsible for the lactose formation. LACZ is coding for beta galactosidase, LACY for lactose permease and LACA for thiogalactose transacetylase. Now talking about the cultural situation for E. coli, हम लोग consider करेंगे कि जो बीटा गैलेक्टोसाइड की एब्सेंस और प्रेजेंस है वो लैक्टोज पे कैसे इफेक्ट कर रही है और जीन रेगुलेशन जो है इकोलाई का उसको कैसे इफेक्ट कर रही है. नाउ टॉकिंग अबाउट जब ग्लूकोज है प्रेजेंट इन द मीडियम. सो व्हेन ग्लूकोज इज प्रेजेंट और लैक्टोज एब्सेंट होता है, एज आई टोल्ड यू कि लैक्टोज प्रेजेंट होगा तो इट विल बी ब्रेक डाउन बाय बीटा गैलेक्टोसाइडेज. बट अब यहाँ पर लैक्टोज है ही नहीं, दैट्स वाई जो इकोलाई है वो प्रोड्यूस ही नहीं करेगा गैलेक्टोसाइडेज को, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी यहाँ पे सिंपल हम लोग को फॉर्म इकोलाई को सिंपल फॉर्म ऑफ शुगर मिल रही है. दैट्स वाई वो प्रोड्यूस ही नहीं करेगा बीटा गैलेक्टोसाइड बिकॉज इसके पास कॉम्प्लेक्स जो इलेक्ट्रोज है वो प्रेजेंट ही नहीं है. सो व्हेन द ग्लूकोज इज देयर इन द मीडियम लैक्टोज इज एब्सेंट द इकोलाई डज नॉट प्रोड्यूस द बीटा गैलेक्टोसाइडेज. नाउ सेकेंड सिचुएशन जब ग्लूकोज इज एब्सेंट और लैक्टोज इज प्रेजेंट. अब जब लैक्टोज है इट हैज़ टू बी ब्रेकिंग डाउन इनटू ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज, दैट्स वाई इकोलाई विल स्टार्ट टू प्रोड्यूस द बीटा गैलेक्टोसाइडेज. सो नाउ इकोलाई कैन यूज ईदर ग्लूकोज विच इज़ अ मोनोसैकेराइड और लैक्टोज विच इज़ अ डाइसैकेराइड. सो इन दोनों में से कुछ एक यूज़ कर सकता है इकोलाई. सो अगर लैक्टोज प्रेजेंट होगा तो उसको हाइड्रोलाइज करने के बाद ही यूज़ कर सकता है, मतलब उसको डाइजेशन होगा ग्लूकोज और गैलेक्टोज में एंड ओनली देन इट कैन बी यूज बाय द इकोलाई. सो नाउ द डिफरेंट टाइप्स ऑफ जीन्स, द प्रोमोटर जीन्स इट इज़ द साइट फॉर द अटैचमेंट ऑफ आर एन ए. सो यहाँ पे आर एन ए सबसे पहले बाइंड करेगा पॉलीमरेज टू बाय द एंजाइम विच इज़ पॉलीमरेज टू. नाउ इट प्रमोट्स द स्ट्रक्चरल जीन्स टू ट्रांसक्राइब थ्रू ऑपरेटर जीन. अब ऑपरेटर जीन्स को ये हेल्प करेगा ट्रांसक्रिप्शन में. एज आई टोल्ड यू इट इज़ अ सिक्वेंशियल फॉर्मेट के पहले एक ट्रांसक्राइब होगा फिर दूसरा फिर तीसरा एंड दिस कम्प्लीट ग्रुप इज कॉल्ड एज ओपेरॉन. तो पहले प्रोमोटर जीन, इट विल अफेक्ट द प्रोमोटर जीन थ्रू ट्रांसक्रिप्शन. नाउ ऑपरेटर जीन विल ऑपरेट एंड कंट्रोल द एक्सप्रेशन. अब ऑपरेटर जीन विल स्टार्ट टू ऑपरेट क्योंकि ये एक बार ट्रांसक्राइब हो चुका है बाय द इफेक्टर प्रोमोटर जीन. तो ये अब कंट्रोल करेगा एक्सप्रेशन ऑफ स्ट्रक्चरल जीन्स. दीज आर द थ्री डिफरेंट स्ट्रक्चरल जीन्स दैट आर प्रेजेंट इन इकोलाई. सो नाउ अगेन द फंक्शन ऑफ, नाउ व्हाट इज द फंक्शन ऑफ रेगुलेटर जीन. दिस इज द रेगुलेटर जीन. तो द फंक्शन ऑफ रेगुलेटर जीन इज दैट इट रेगुलेट्स द ऑपरेटर जीन इन कोऑपरेशन विद रिप्रेसर केमिकल. सो देयर आर सम रिप्रेसर केमिकल. रिप्रेसर मीन्स टू सप्रेस समथिंग, टू स्टॉप समथिंग और टू इफ समथिंग इज गोइंग ऑन वेरी हाई तो उसको रेगुलेट करना और उसको स्लो डाउन करना. दिस इज द वर्क ऑफ अ रिप्रेसर. सो द स्ट्रक्चरल जीन्स, देयर आर थ्री डिफरेंट स्ट्रक्चरल जीन्स. द आर देयर आर प्रेजेंट नेक्स्ट टू द ऑपरेटर जीन. दिस इज द ऑपरेटर जीन और उसके नेक्स्ट देयर आर द प्रेजेंस ऑफ सम स्ट्रक्चरल जीन्स. व्हाट आर दीज? द लैक जेड दैट इज कोडिंग फॉर एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज, लैक वाई फॉर लैक्टोज परमीएज एंड लैक ए फॉर थायोगैलेक्टोसाइड ट्रांसएसिटाइलेज. अब व्हाट वी विल सी इन द डायग्रामेटिक पिक्चराइजेशन कि हाउ द एब्सेंस ऑफ लैक्टोज विल अफेक्ट द कंप्लीट रेगुलेशन. अब यहाँ पे मीडियम में लैक्टोज नहीं है जहाँ पे इकोलाई प्रेजेंट है. सो इट इज़ कॉल्ड एज द स्विच ऑफ कंडीशन. क्योंकि लैक्टोज नहीं है दैट्स वाई ये जो लैक्जेड है दैट इज़ कोडिंग फॉर बीटा गैलेक्टोसाइडेज वो काम नहीं करेगा क्योंकि जो
इकुलाई है उसको डायरेक्ट ग्लूकोज मिल रहा है, दैट्स वाई इट इज़ स्विच्ड ऑफ मीडियम, क्योंकि ये जो सेक्लोजीन है ये ट्रांसक्रिप्शन नहीं करेंगे फॉर फॉर्मेशन ऑफ अ इंजाइम दैट इज बीटा गैलेक्टोसाइडेज दैट इज हेल्पफुल इन ब्रेकिंग डाउन द लैक्टोज. सो दिस इज द स्विच्ड ऑफ कंडीशन, नो ट्रांसक्रिप्शन, देर इज नो ट्रांसक्रिप्शन, दैट्स वाई बिकॉज इट इज़ नॉट नीडेड फॉर द फॉर्मेशन ऑफ एन एंजाइम विच इज़ हेल्पफुल इन ब्रेकिंग द लैक्टोज. लैक्टोज है ही नहीं तो उसका ब्रेक डाउन की ज़रूरत भी नहीं है. सो द इकुलाई बैक्टीरिया दैट इज कल्चर्ड इन द एबसेंस ऑफ लैक्टोज मीडिया इट वुड नॉट प्रोड्यूस द बीटा गैलेक्टोसाइडेज दैट इज नेसेसरी फॉर लैक्टोज मेटाबॉलिज्म. सो दिस इज वाई देर इज नो नीड फॉर द for this process or for this transcription of the structural gene. Now in this condition structural genes are in switched off condition because structural gene yahan pe switched off condition mein hai kyunki yahan pe jo kaam hai inka wo nahi ho raha hai kyunki they have glucose in the medium. In the absence of lactose the repressor protein synthesized by the regulator genes binds to the operator gene. to ye jo hamara regulator gene hai that is forming or producing रिप्रेसर प्रोटीन. रिप्रेसर प्रोटीन का फंक्शन क्या है कि जब इसको कोई भी ज़रूरत नहीं होती है कोई एंजाइम प्रोड्यूस करने की तो वो यहाँ पे बाइंड कर देता है ऑन द ऑपरेटर. तो ऑपरेटर में जब ये बाइंड करेगा तो ये जो स्ट्रक्चर जीन है इसको इंड्यूस नहीं कर पाएगा, दैट्स वाई ये जो स्ट्रक्चर जीन है ये अपने आप अपना जो ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस है ये रोक देगा. सो रिप्रेसर मीन्स स्टॉपिंग समथिंग, दैट्स वाई द रिप्रेसर प्रोटीन इज बींग प्रोड्यूस बाय द रेगुलेटरी जीन एंड इट इज़ repressing or making the operator to stop the further process of transcription by the structural genes. Now this blocks the RNA polymerase II to transcribe the structural genes, hence enzymes are not produced. Now what happens in the presence of lactose, that is the switched on condition. So ye to वही है, सेम ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस चलेगा क्योंकि यहाँ पे वी नीड द जो रेगुलेटरी जीन है ये प्रोड्यूस नहीं करेगा रिप्रेसर प्रोटीन और जो कंप्लीट प्रोसेस है ट्रांसक्रिप्शन का वो यहाँ पे चलेगा. एमआरएनए से 5' to 3' एंड पे ट्रांसक्रिप्शन होगा. ये तीनों स्ट्रक्चरल जीन रिस्पॉन्सिबल हैं फॉर द कोडिंग ऑफ डिफरेंट एंजाइम्स. तो बीटा गैलेक्टोसाइड भी बनेगा, परमीएज भी और ट्रांसर्जी टाइलेज भी. सो द इकोलाई बैक्टीरिया दैट आर कल्चर्ड इन द प्रेजेंस ऑफ लैक्टोज मीडियम दे विल produce the enzyme beta galactosidase because it is necessary for the lactose metabolism. So in this condition it is called as switched on condition because yahan pe koi bhi repressor protein aage bind nahi kar raha hai. In the presence of lactose the repressor protein synthesized by the regulatory protein they get binds to the lactose molecule and ye jo molecule regulatory protein जो रिप्रेसर प्रोटीन बना रहा था वो जाके कहाँ पे बाइंड होगा, डायरेक्ट लैक्टोज पे. तो अब ये पूरा एक कॉम्प्लेक्स बन जाएगा एंड it is forming a repressor inducing complex. The inactive repressor complex will not bind to the operator gene. तो अब ये जो complex बनेगा ये bind नहीं करेगा. तो lactose क्या कर रहा है, lactose basically ये कर रहा है जो regulatory protein regulatory gene जो हमारा protein बना रहा है repressor protein, तो अगर वो lactose present है तो वो bind कर रहा है उस protein से और उस protein से bind कर रहा है तो जो lactose की metabolism है वो हो रही है क्योंकि beta galactoside बन रहा है. वेरेज अगर लैक्टोज ही नहीं है तो कोई बाइंड करने वाला नहीं है रिप्रेसर प्रोटीन से जो कि रेगुलेटरी जीन से प्रोड्यूस हो रहा है, तो वो जाके बाइंड करता है हमारे ऑपरेटर पे और ऑपरेटर फिर स्टॉप करता है स्ट्रक्चरल जीन को टू प्रोड्यूस एनी एंजाइम फर्दर एज इट स्टॉप्स द ट्रांसक्रिप्शन ऑफ द स्ट्रक्चरल जीन. सो दिस इज़ हाउ द कम्प्लीट प्रोसेस इज गोइंग ऑन. सो दिस वॉज ऑल. नाउ ओनली थिंग लेफ्ट इन आर टॉपिक इज द ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट दैट वी विल बी डूइंग इन नेक्स्ट क्लास और today's class itself.